সন্মান প্রদান করিবলে আমি বিনম্র অনুরোধ জানালো। পরম আদরণীয় ভারত সন্মানীয় গৃহমন্ত্রী অমিত শাহজি, আজির সভাত আমার মাজত উপস্থিত থাকা অসম বিধানসভার সন্মানীয় অধ্যক্ষ বিশ্বজিৎ দৈমাৰী ডাঙৰীয়া, মোৰ অতিথ মন্ত্রী কেশব মহন্ত ডাঙৰীয়া, মন্ত্রীসভার আন সদস্য সকল, ভারতীয় জনতা পার্টির রাজ্যিক সভাপতি ভবেশ কলিতা ডাঙৰীয়া, বিটিআরর প্রধান প্রমোদ বড়ো ডাঙৰীয়া, অসম সরকারের মুখ্য সচিবকে আদি করে বিষয়াসকল, উপস্থিত ভদ্রমণ্ডলী, আর আজি আমার মাজত বিশেষভাবে আমন্ত্রিত হয়ে অহা কোভিড যুদ্ধত আমার মাজৰ পৰা আঁতৰি যোৱা এই বিশেষ ব্যক্তিসকলৰ সন্মানীয় পৰিয়ালবৰ্গ, পোনপ্ৰথমে মই আজিৰ এই দিনটোত ভাৰতবৰ্ষৰ সন্মানীয় গৃহমন্ত্ৰী অমিত শ্বাহ ডাঙৰীয়াক ধন্যবাদ জনাইছো। গৃহমন্ত্ৰীজী কাল শ্বিলং আয়ে থে উত্তৰ পূব পৰিষদ কা অৰ বাকি কোই সারা বিষয় লেকে ও শিলং মে দিন ভর সভা কিয়া, আজ ভি উনকা কাফি সারা সভা থা, লেকিন হামারা বিশেষ অনুরোধ মে আসাম বাসিও কা বিশেষ অনুরোধ মে ও দো তিন ঘন্টা সময় হামকো দিয়া, অভি ইহাঁ সে উনকো দিল্লি জানা হে, মে আপকো বিশেষ রূপ সে ধন্যবাদ দেতা হুম, ইসলে ইয়ে আপকা হি আশীর্বাদ থা কি আসাম আজ কই কই সারা নয়া মাইলস্টোন হাম লোক অ্যাচিভ করনে কে লিয়ে যা রহা। অভি অভি আপনে ক্যান্সার হসপিটাল মে রেডিওথেরাপি ব্লক কা উদ্ঘাটন কিয়া, 2018 মে আপকা কর কমলো দ্বারা হামারা ক্যান্সার কেয়ার প্রজেক্ট কা শুরু হুয়া থা, আর আজ হাম কোভিড দোনো কোভিড কা বিচ মে ভি হামারা কাম চলতে রহা, আর ইস সাল কা অন্ত তক 8 ক্যান্সার হসপিটাল হামারা উদ্ঘাটন কে লিয়ে তৈয়ার হো যায়েগা। অভি অভি আপনে স্টেট ক্যান্সার ইনস্টিটিউট মে এক রেডিওথেরাপি ব্লক কা উদ্ঘাটন কিয়া, এক লেনিয়ার এক্সেলারেটর কা উদ্ঘাটন কিয়া, আর এ কুল মিলাকে আমারা যে স্টেট ক্যান্সার ইনস্টিটিউট কা কাম চাল রহা হে, এ 485 কোটি ভারত আসাম সরকার ভারত সরকার আর টাটা ট্রাস্ট বিল কে হাম লোক ইনভেস্ট কর রহা হুম, এন্ড ওয়ান্স দিস প্রজেক্ট ইজ ফিনিশড ये कैंसर हॉस्पिटल उत्तर पूर्व भारत नहीं पूर्व भारत का ही सबसे बड़ा कैंसर हॉस्पिटल होने जा रहा है। ये हॉस्पिटल में पैट सीटी मशीन है, अगले एक महीना में पैट एमआरआई मशीन भी आ जाएगा, जो भारत में अभी ऐसा मशीन खाली सिर्फ 4 हॉस्पिटल में है, 3 हॉस्पिटल में है, ये छठवां हॉस्पिटल बन जाएगा जहां पैट एमआरआई जैसा विशेष ইকুইপমেন্ট যে হামারা পাস উপলব্ধ হোগা, ইয়ে বহুত বড়া হাম লোক কা উপলব্ধি হ্যায়, আর ইয়ে প্রজেক্ট কভি নেই হোতা থা আগর গৃহমন্ত্রীজি কা আর প্রধানমন্ত্রীজি কা আশীর্বাদ নেই হোতা থা। মে আসাম বাসিও কা ওর সে ভারত কা পরম আদরণীয় প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি আর গৃহমন্ত্রী অমিত শাহজি কো বহুত বহুত ধন্যবাদ দেতা হুম। গৃহমন্ত্রীজি আপকা মার্গদর্শন মে হি বিটিআর একর্ড কা দস্তাখত হুয়া থা, ইয়ে জো বিটিআর একর্ড হে ইয়ে এক মামুলি একর্ড নেহি থা, আমি সকলোয়ে জানো 1967 চনত যেতিয়া পিটিসিএ ফর্ম হয়েছিল আর অসমখনক বিভাজন করিব লাগে বলি 1967 চনৰ পৰা আন্দোলন চলি। মাননীয় গৃহমন্ত্ৰীজী হাম ছোটা বচ্চা জব থা তবসে
ये डिवाइड असम 50-50 का स्लोगन सुना था, कोई लोग ने अपना बलिदान दे दिया था और एक जो गौरव भूमि में आंदोलन खड़ा हुआ था, ये आंदोलन असम आंदोलन जैसा एक सर्वमान्य आंदोलन का रूप में गौरव भूमि में एक बहुत बड़ा मूवमेंट हो गया था। लेकिन आपने जो शुक्ति, आपने जो एकॉर्ड किया, इस एकॉर्ड में सबसे जो बड़ा एक क्लॉज आपने दिया और जो हम लोग सबने इसको स्वीकृति किया, सबने मान लिया कि आगे जाके असम का और विभाजन नहीं होगा, असम विल नॉट बी डिवाइडेड, असम एकत्रित रहेगा और वही एकत्रित असम भूमि में हम बोडोलैंड का सबसे जो जितना संभव हो इतना संभव हम विकास करेगा। बोडो मूवमेंट का जो कोर आइडियोलॉजी था कि उनका कल्चर, उनका लैंग्वेज, उनका डेवलपमेंट होना चाहिए, उनको मानते हुए आप जो एक यूनिफाइड असम का कल्पना हम लोग का सामने रखा, इसलिए असम का इतिहास में हमेशा प्रधानमंत्री मोदी जी और आपका नाम सुनाली अक्षर में लिखा जाएगा, ये मैं बोल सकता हूं। आमार कारण एटा अत्यंत गुरुत्वपूर्ण मुहूर्त आसिल, आमार हाथर परा एखन बड़ अहम आसिल, एखन एखन कोई आमार परा आतरी गैसिल, लग लगाबर कारणे कोनेओ कल्पना करा नासिल, किन्तु प्रधानमंत्री मोदी डांगरिया आरो अमित शाह डांगरियार नेतृत्वत केनेके एखन आमी कोनुवाली अहम बड़ अहम आमी निर्माण करिब पारु, আজি তার দিকত কাম চলিছে। গৃহমন্ত্রী জি, আপনি জব মেনে মুখ্যমন্ত্রী কা দায়িত্বভার লিয়া, আপকো মিলনে গিয়া, আপনি মুসকো নির্দেশ দিয়া থা কি বিটিআর রেকর্ড কা 100% ইমপ্লিমেন্টেশন হোনা চাহিয়ে। আজ ইহা উপস্থিত হতে হুয়ে হাম তামুলপুর মে এক মেডিকেল কলেজ কা ফাউন্ডেশন আপকা কর কমল দ্বারা করনে যা রহা হুঁ, जो बीटीआर एकॉर्ड का एक बहुत बड़ा इम्पोर्टेंट क्लॉज था। वो एकॉर्ड में काफी सारा पॉलिटिकल इश्यूज था, इकोनॉमिक इश्यूज था, सोशल इश्यूज था, कल्चरल इश्यूज था और मैं आपको ये बहुत गर्व का साथ बोलना चाहता हूं कि आपका निर्देश में काफी सारा क्लॉजेस का ऑलरेडी क्रियान्वित हो चुका है और मेरा ये मन का इच्छा है कि जब बोडो एकॉर्ड 2 साल पूर्ण होगा उसका पहले ये एकॉर्ड का 100% क्रियान्वयन हम लोग कर लेगा, सो देट एक पूरा भारत में एक मॉडल खड़ा हो कि कैसे मोदी जी और अमित शाह जी का दिन में एकॉर्ड दस्ताखत होता है और वो एकॉर्ड का क्रियान्वित भी कितना कॉम्प्लेक्स एकॉर्ड है लेकिन इनका क्रियान्वित भी 2 साल में हो जाता है। प्रथम बसरते मैक्सिमम क्लोजर इम्प्लीमेंटेशन हो गल, आज तमुलपुर आमार राइज आमार बाबे अपेक्षा करी आछे। तमुलपुर बाबे तीनटा भाल खबर, तमुलपुर एखन जिला हिसाबे अहोम सरकारे घोषणा करिछे, तमुलपुर एखन मेडिकल कलेज आरो तमुलपुर आरो मुसलपुर बा बास्का आरो तमुलपुर संयोग करिबोलै पागला दिया नदीर ऊपर एखन विशाल दलम। मैं भाव जो गुवाहाटी निचे ऊर तमुलपुर खूब कम समय भरते आटको प्रगतर केन्द्र हो उद्भासित हम तमुलपुर वासी को धन्यवाद देना चाहता हूं और तमुलपुर ने असम को 2 सुपुर्द दिया है। कम से कम आज का समय में हमारा विधानसभा का अध्यक्ष विश्वजीत डोईमारी और बीटीआर का सी प्रमोद बड़ो, मैं दोनों को धन्यवाद देना चाहता हूं और तमुलपुर राज्य को मैं धन्यवाद जानाइछो। गृहमंत्री जी, असम में हमारा एक सपना था, जो सपना को आपने ताकत दिया था कि हर जिला में एक मेडिकल कॉलेज, ते मेडिकल कॉलेज असम में हो चुका है, एक नॉर्थ लखीमपुर मेडिकल कॉलेज जो हम इस साल से शुरू कर दिया कंप्लीट है, उसका साथ साथ धुबुरी, नौगांव, नलबारी, तिनसुकिया, कोकराझार, विश्वनाथ, तराईदेव, ये 7 जगह में मेडिकल कॉलेज का निर्माण चल रहा है, मतलब 15।
ये 15 मेडिकल कॉलेज का साथ साथ अभी अभी हमारा बजट में हमने नया और 5 मेडिकल कॉलेज को अनाउंस किया हूँ जो धेमाजी, मोरीगांव, तामुलपुर, बोंगाईगांव और गोलाघाट में बना जाएगा, बनाने का हमने निर्णय लिया हूँ। साथ साथ में ग्वालपारा और करीमगंज और गुवाहाटी में दूसरा मेडिकल कॉलेज, मतलब आज अगर हम देखता हूँ तो 18 और 5 टोटल 23 मेडिकल कॉलेज का निर्माण का काम कोई ना कोई स्टेजेस में चल रहा है। तो आसाम जैसा प्रदेश में 23 मेडिकल कॉलेज ये बहुत बड़ा बात है। शायद आज से 10 साल पहले वो कोई कल्पना भी नहीं कर सकता था, लेकिन आज हर साल आपका और मोदी जी का आशीर्वाद में हम एक एक मेडिकल कॉलेज हर साल उद्बोधन करने का स्कीम बनाए हूँ और मेरा पूरा विश्वास है हम लोग उसमें सफल भी हूँ। गृहमंत्री जी, आज का समय हम सब जानते हैं कि बहुत तकलीफ से मानव समाज आगे बढ़ आज आमार कारण अत्यंत यही दिन बिल्कुल आनंद दिन कोविड महामारी सहते आम युद्ध তুলনামূলকভাবে অসমে কোভিডৰ সৈতে ভাল কৰি যুদ্ধ কৰিলেও মই অত্যন্ত দুখেৰে সৈতে কওঁ যে এই সময়ছোৱাত আমি আমাৰ মাজৰ পৰা 5,114 জন ব্যক্তিক আমি পাইছো। টোটেল যে আমাৰ মৰ্টেলিটি ৰেট কোভিড কা সময় মে আজ তক 5,114। হালাকি मेडिकल साइंस का अगर हम लोग एंगल से देखते हो तो ये मोर्टेलिटी 1%, लेकिन परसेंटेज कोई साइंस के लिए होगा, लेकिन सच तो बात है हमारा 5,114 व्यक्ति हमारा चला गया है खाली एक बीमार के कारण। हमने बहुत प्रयास किया था, असम गुवाहाटी मेडिकल कॉलेज में सिर्फ 70 अभी लगभग 600 आईसीयू है गुवाहाटी मेडिकल, 1100 आईसीयू हम असम ने बनाया, भारत सरकार दिल खोल के असम को सहयोग किया, रेमडेसिविर इंजेक्शन भेजा, टेनफ्रेन भेजा, और कल आज हो सकता है, आज संडे है, आज नहीं होगा, कल मंडे शाम तक हम लोग 1 करोड़ वैक्सीनेशन कर लो, मतलब 1 करोड़ डोजेस वैक्सीनेशन कल समाप्त। और गृहमंत्री ने मुझको आश्वासन किया है अगस्त और सितंबर में हमको काफी वैक्सीन मिलेगा, लेकिन ये सब होने का बाद भी ये भी हो सकता है कि हमारा 5,100 व्यक्ति हमको छोड़ के चला जाए। गृहमंत्री हमने 3 कार्य